हेलो गाइस, यहाँ पे मैं आ चुका हूँ आपका फिर से मित्र मुंदड़ा ब्रदर्स। गाइस, मैं आपको एक आज न्यूज़ देने आया हूँ कि एक जहाँ पे मेरा नानी घर है, मैं अभी यहाँ पे आया हूँ डांडेली करके। आप कर्नाटका, अगर हुबली नहीं तो फिर अल्लावर जानते हो, किसी से पूछ लेना कि कर्नाटका का रूट कहाँ है, तो वो आपको बता सकते हैं। आप कभी विजिट करिएगा ये प्लेस। क्यों, मैं वो भी बताता हूँ क्यों। यहाँ पे ना, अगर आपको कुछ कैंप करना है, कुछ नेचर वाइल्ड वॉक करना है, नेचर ट्रैकिंग करना है, तो दांडेली इज़ द बेस्ट प्लेस इन कर्नाटका एंड होल इंडिया आई गेस। बिकॉज यहाँ पे जो भी हैं, जैसे एनिमल्स है, जब अगर वीडियो में देखते हो तो जैसे बाइसन दिखता है, ब्लैक पैंथर दिखता है, टाइगर्स दिखते हैं, बाइसन दिखते हैं, बियर दिखते हैं, वो सारे एनिमल्स दांडेली में एग्जिस्ट करते हैं अभी भी। तो गाइस, रियली मैं आपको बता रहा हूँ कि कल मैं एक्चुअली घंटा गणेश मंदिर में देखने जा रहा था। रात में आते आते मुझे एक बाइसन, पहले मैं एक बाइसन दिखा था और एक बेयर दिखा था, ब्राउन बेयर, जो एक्चुअली रेयर रहते हैं थोड़े। ब्राउन बेयर दिखा था रोड के बाजू में बैठे हुए। तो प्लीज़ गाइस, आप विजिट करिएगा। ऊपर से ब्लैक पैंथर भी है यहाँ पे, तो आइएगा यहाँ पे। और हाँ, आपके लिए बेस्ट मंथ बताता हूँ कि अगर आप अप्रैल में और अगस्त आओगे तो यहाँ पे बेस्ट, यानी बेस्ट टाइम है। यहाँ पे जानवर आपको दिख भी जाएंगे, आप नेचर ट्रैक भी कर सकते हो, आपको बहुत अच्छा लगेगा गाइस। ऊपर से यहाँ का व्यू मैं आपको बताता हूँ। ये देखो, व्यू देखो गाइस, बहुत सुंदर व्यू है। सो प्लीज़ गाइस, विजिट करिएगा। मेरा आपको धन्यवाद। स्वस्थ रहे, सुखी रहे। धन्यवाद।